1 meal at a time. सुहेल खान की जानी से हमारे रेड यहाँ पर एक नया इब्तिदा गुलशन शमीम की जानिब और आप लोगों के लिए एक उम्दा और लजीज खानों का बेहतरीन मरकज यहाँ पर आज वजूद में आया कि आप सब लोगों को अब दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप आएंगे तो सिर्फ यहाँ आएंगे रेड रेड्स के ऊपर, जहाँ से आप बर्गर, सैंडविचेस, ग्रिल्स, बेशुमार बेहतरीन और लजीज बारबेक्यू एंड फास्ट फूड भी इंशाल्लाह आपको मिलेगा। भी बारबेक्यू का एक सेटअप जबरदस्त लगा दिया गया है और हम ये कोशिश कर रहे हैं कि आप लोग हमारे यहाँ से लजीज और उनका खानों से लुत्फानंदोज हों। तो इंशाअल्लाह ताला मैट ग्रिल्स, मैट रैप्स, बर्गर, सैंडविच, ग्रिल्स, रोस्ट, ये तमाम आइटम्स आप यहाँ से हासिल श्याव करेंगे। बस आते रहिएगा रेड रैप्स के ऊपर और हमारी जितने भी गुरबत जमात में लोग रहते हैं उन सब के लिए एक अच्छी फैसिलिटी, उम्दा और लजीज बारबेक्यू का बेहतरीन मरकज सिर्फ रेड रैप्स आएंगे और आते ही रह जाएंगे और खाएंगे और खाते ही रह जाएंगे। ये कहना है हमारे रेड रैप्स का। बस आते रहना सर, नहीं तो जबरदस्ती लेकर आऊंगा। लव यू, थैंक यू। प्राइम लोकेशन अजीजाबाद और यासीनाबाद से मुत्तसिल बहुत ही खूबसूरत इलाका, जहाँ पर बहुत ही जबरदस्त ओपनिंग मैट रैप्स, जी हाँ मैट रैप्स की जानिब से हम आने वाले तमाम कस्टमर्स को खुश आमदीद कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं नहीं जाना, आना है तो सिर्फ मैट रैप्स में आना है। दिल के छिका डम डम बस याद रखना सर। अगर आपने हमारे यहाँ का खाना नहीं खाया, हमारे यहाँ का चिकन टिक्का नहीं खाया, हमारे यहाँ के रेशमी कबाब नहीं खाए, हमारे यहाँ के गोला कबाब नहीं खाए, हमारे यहाँ की मलाई बोटी नहीं खाई, हमारे यहाँ की सील बोटी नहीं खाई, हमारे यहाँ का सिंगर नहीं खाया, हमारे यहाँ का ब्रोस्ट नहीं खाया, तो आपकी जिंदगी खतरे में है सर, बेकार है सर। बस आते रहना सर और यहाँ से खाते रहना। जब भी इसकी भी दावत दें तो हमारा मैट रैप्स याद रखिएगा। आपका अपना होस्ट सुहेल खान एक बार फिर श्याम यहाँ पर है मौजूद। आएंगे, खाएंगे और सीधे घर जाएंगे। लव यू सर, थैंक यू।